पीछे से रथ लेकर के जा रहा है, लेकिन आकाशवाणी हुई और आकाशवाणी से आवाज आई है। मेरे भैया जैसे ही भोजराज कंस अपनी बहन को छोड़ने के लिए चला, बड़ी हंसी उल्लास के साथ में विदाई हो रही थी देवकी की। आज आकाशवाणी हुई भोजराज कंस, जिस बहन के पीछे आज तू इतना आनंद बना रहा है, इसी बहन का 8वां बालक तेरा काल। कंस असमंजस में पड़ गया, सोचने लगा ये आवाज आई तो आई कहां से, अरे कहां से आई ये आवाज। तब तक देवताओं ने फिर से आकाशवाणी की है, आवाज आई है। आवाज आई, जिस बहन के पीछे तू इतना आनंद मना रहा है, इसी बहन के काले पर्दे में, इसकी कोख में तेरा काल मुस्कुरा रहा है। इसी बहन का 8वां बालक तेरा काल होगा, काल। और ये 100 रुपए का सम्मान हमारे पास में आया है सौमित्र यादव जी की तरफ से, जो छिमरापुर से लाइव कथा सुन रहे हैं। इन भैया जी की तरफ से 100 रुपए का सम्मान आया है। आपके लिए बहुत बहुत आशीर्वाद की कामना है। भगवान का आशीर्वाद आपके ऊपर हमेशा सदैव सदैव बना रहे, यही आता है। आज आकाशवाणी सुनने के बाद में रथ खड़ा कर लिया, अपनी बहन देवकी के केसों को पकड़ के कंस राज ने नीचे उतार लिया, और जैसे ही अपने भाई के व्यवहार को देवकी ने देखा तो रोने लगी। भैया भैया तुम हमें मान रहे हो, अरे तुम तो हमेशा हमसे ये कहा करते थे कि बहन तू मुझे बड़ी किस्मत से मिली है, तेरा मेरा साथ जन्म जन्मांतर का है, और आज भैया तू हमें मान रहा है। आज देवकी कह रही